Good morning to all. So today the topic for the discussion will be the vital sign. So what is vital sign? Vital sign ko hum kisi aur naam se bhi jante hain. We also called it as the overt sign. Then we called it as the objective data also. And then the cardinal signs. So basically, what we observe in the vital sign, the vital sign are the basically the signs, the characteristic feature. So here, the word sign is referred to as the characters of the body organs, characters of the body organs. So basically here, the vital is used for the important organs of the body. तो वाइटल साइन तो हमें ये क्या बताता है वाइटल साइन हमें ये बताता है कि हमारी बॉडी के अंदर जितने वाइटल ऑर्गन्स हैं लेट इट बी द हार्ट द लंग्स द किडनीज लीवर स्प्लीन व्हाट एवर द इम्पॉर्टेंट ऑर्गन्स द ब्रेन ऑल दीज आर फंक्शनिंग वेल और नॉट क्या ये जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं हमारी बॉडी के अंदर क्या ये अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं अब ऐसा है कि ऐसा तो है नहीं है कि हम इंटरनली इनको जाके जांच कर सकते हैं या इंटरनली हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम है जिसे हम अपनी बॉडी को थोड़ा इंसीजन दे के इनको जज कर सकते हैं कि क्या इनके फंक्शन अच्छे से चल रहे हैं या नहीं तो व्हाट वी डू वी टेक द वाइटल साइन तो वाइटल साइन में हमें क्या पता चल जाएगा हमें ऐसे करेक्टर्स ऐसी फिजियोलॉजी हमें नजर आएगी कि हमें वो ये बताएगी कि क्या हमारा हार्ट हमारे लंग्स लीवर ब्रेन जो भी है क्या वो अच्छे ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं हम इन्हें ओवर्ट साइन इसलिए कहते हैं बिकॉज दे आर ऑब्जर्वेबल इन नेचर इसीलिए हम इनको ऑब्जेक्टिव भी कहते हैं और कार्डिनल साइन भी कहते हैं क्योंकि हम इन्हें ऑब्जर्व कर सकते हैं हम इन्हें देख सकते हैं और वाइटल साइन में हमारे पास कौन कौन सी चीजें आ जाती हैं TPR very important then is the blood pressure and the fifth vital sign that has been included is the pain so here T stands for temperature P stands for the pulse R stands for the respiration and BP means blood pressure and after the blood pressure the importance is given to the pain which is also called as the fifth vital sign so actually what vital sign are giving us the information they are telling about the physiological functions of the body and physiological functions of the body means the important function of the organs which are located inside the human body hame unke functions ke bare mein batata hai ki kya agar main temperature ki baat karu to mujhe ye pata chalega ki kya mera hypothalamus hai use regulate kar pa raha hai kya meri body ke temperature ko hypothalamus regulate kar pa raha hai kya uski functioning sahi chal rahi hai agar main pulse ki baat karu to pulse se mujhe kiska pata chalta hai mere heart ka pata chalta hai theek hai same cases with the bp मेरे हार्ट का पता चलता है मेरी आर्टरीज का पता चल रहा है कि क्या मेरे हार्ट के जो वेंट्रिकल्स हैं एट्रियाज हैं या मेरी आर्टरीज जो है वो अच्छे ढंग से काम कर रही है या नहीं उसी तरीके से आर फॉर रेस्पिरेशन से मुझे पता चलता है द रेस्पिरेटरी सेंटर ऑफ माय ब्रेन फर्स्ट ऑफ ऑल इज द मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा एंड नेक्स्ट वन हम मुझे क्या पता चलता है कि मेरे लंग्स वेदर दे आर फंक्शनिंग प्रॉपरली और नॉट ठीक है एंड नेक्स्ट वन इज द पेन pain is correlated with the sensory input and output to dekhiye in sabhi tpr bp plus pain mein hamare paas body ke jitne bhi entire function hai unke bare mein pata chal raha hai theek hai now next one is the ab dekhiye humne pehle to pata kar liya ki jab bhi hum sequence dekhenge to number 1 is the tpr blood pressure and then is the pain so pain is actually the fifth vital sign theek hai humne iske bare mein samjha अब देखिए पेन के बाद सेकंड प्रेफरेंस हम किसे देंगे इसके बाद हम देंगे प्यूपल डायलेशन के लिए प्यूपल डायलेशन के लिए कि क्या प्यूपल डायलेट हो रहे हैं नहीं डायलेट हो रहे हैं अगर प्यूपल जो है वो डायलेट हो रहे हैं इसका मतलब है कि पर्सन के साथ उसके इंटरनल ऑर्गन्स के साथ कुछ ना कुछ जो है वो प्रॉब्लम चल रही है एंड माइट बी द केस जो पर्सन है वो थोड़ा डेंजर में है ठीक है जी तो नॉर्मल कितना प्यूपल डायलेशन हम लेते हैं 2 to 6 mm pupil should be dilated itna hona chahiye isse kam zyada nahi hona chahiye next one is the
स्किन कलर, स्किन कलर में हम क्या चीज देखते हैं? पेलनेस देखते हैं, सायनोसिस देखते हैं, ठीक है जी। ना अगर मैं प्यूपिल की बात करूं, ठीक है जी, प्यूपिल में मैंने देख लिया कि उनका जो डाया है, डायलेशन है, वो कितनी होनी चाहिए? 2 to 6 मिलीमीटर होनी चाहिए, उससे ज्यादा या कम नहीं होनी चाहिए। अगर किसी के प्यूपिल्स जो है अगर वो फिक्स्ड हो जाते हैं, तो हमें पता है अगर फिक्स्ड डायलेटेड प्यूपिल है किसी के, तो इट इंडिकेट्स द इमीडिएट डेथ ऑफ द इंडिविजुअल, ठीक है जी। इमीडिएट डेथ ऑफ द इंडिविजुअल को ये क्या करता है? इंडिकेट करता है, दैट इज द फिक्स्ड प्यूपिल। नाउ नेक्स्ट वन इज दी, वी आर मूविंग थ्रू द सीरीज। सबसे पहले हमने टेम्परेचर चेक किया, पल्स चेक किया, रेस्पिरेशन, बीपी एंड देन द पेन। और उसके बाद हम किसे देखते हैं? प्यूपल्स को देखते हैं, फिर हम स्किन कलर को देखते हैं, एंड आफ्टर दैट इज द एलओसी, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस इन द पर्सन, वेदर द पर्सन इज कॉन्शियस और नॉट कॉन्शियस। एंड आफ्टर दैट व्हाट वी लुक आफ्टर इज द ऑक्सीजन सेचुरेशन इन द पर्सन, ठीक है। एंड आफ्टर दिस वी टेक इनटू कंसीडरेशन अबाउट द ब्लड शुगर लेवल्स, ब्लड शुगर लेवल्स, बिकॉज ब्लड शुगर इज दैट मच इंपॉर्टेंट टू मेंटेन अ ब्लड प्रेशर इनसाइड द बॉडी। सो हम क्या करते हैं, ये क्या है, एक सीक्वेंस है, सीक्वेंस वाइज हम जो है वो क्या लेते हैं, वाइटल साइन लेते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि अगर हमने फिफ्थ तक, पेन तक हमने हमने उसे मेजर कर लिया है, उसके बाद हम कौन कौन सी चीजों को क्या देंगे, प्रेफरेंस देंगे, प्रायोरिटी में कौन कौन सी चीजें रखेंगे। तो लास्ट में हम क्या लेते हैं, ब्लड शुगर लेवल्स को भी हम क्या करते हैं, एग्जामिन करते हैं। अब उसके बाद देखिए, अगर मैं ऑक्सीजन सेचुरेशन की बात करती हूँ, तो व्हाट इज द कॉमन लेवल जिसे मैं कह सकती हूँ ऑक्सीजन सेचुरेशन का नॉर्मल लेवल? तो इट शुड बी बिटवीन 96 to 100% होना चाहिए, ठीक है जी। अगर मैं कहूँ ज्यादा करके हम क्या लेते हैं, इट शुड बी मोर देन 95%, ठीक है जी। अब न्यू बॉर्न के केस में ये वो कितनी होनी चाहिए? इन केस ऑफ न्यू बॉर्न इट शुड बी मोर देन 91%, ठीक है जी। एंड द पर्सन और द चाइल्ड विद द सायनोटिक हार्ट डिफेक्ट्स, सायनोटिक हार्ट डिफेक्ट्स अगर किसी पर्सन को है, तो उनका कितना ऑक्सीजन सेचुरेशन आता है या होना चाहिए? मोर देन 60% आता है, बिकॉज ऑफ द मिक्सचर ऑफ द और द मिक्सिंग ऑफ द ब्लड की वजह से। ये कितना है, हमारा जो लेवल्स है ऑक्सीजन सेचुरेशन का, वो कम हो जाता है, क्योंकि अब बॉडी में जो वेंट्रिकल्स ब्लड पंप कर रहे हैं इन टू द आयोटा, इट इज द मिक्सड ब्लड, कैसा, ऑक्सीजनेटेड प्लस डीऑक्सीजनेटेड, तो जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो कम हो जाता है। नाउ नेक्स्ट वन इज दी, अगर हम वाइटल साइन की मॉनिटरिंग कर रहे हैं, तो उसमें हम रूटीन वाइटल साइन जो देखते हैं उसका सीक्वेंस क्या रहता है, रूटीन वाइटल साइन मेजरमेंट में सीक्वेंस? तो एज वी हैव ऑलरेडी स्टडीड, इट शुड बी टीपीआर एंड ब्लड प्रेशर। सबसे पहले हमने क्या देखना है, टेम्परेचर देखना है, पल्स, रेस्पिरेशन एंड ब्लड प्रेशर, एंड आफ्टर दैट इज द पेन, ओके। अगर इन केस ऑफ इमरजेंसी है, तो विच should be taken first, which vital sign should be given the first preference? उसे लिख लीजिए, P, then is R, then is blood pressure, and then is the temperature. P, R, BP and T, जिसमें हम सबसे पहले क्या देखेंगे, पल्स को देखते हैं, ठीक है जी। और इसी के साथ देखो, जब इमरजेंसी का केस है, फॉर एग्जाम्पल सीपीआर, जब हम सीपीआर देते हैं, उससे पहले हम कौन सी पल्स को जज करते हैं, वी सी द कैरेटेड पल्स, ठीक है। कैरेटेड पल्स को हम लेते हैं ओवर द नेक, जो नेक के पास कैरेटेड पल्स रहती है हम उसे जज करते हैं, ठीक है जी। और कितने टाइम के लिए हम मेजर करते हैं, नॉट फॉर 1 मिनट, यहाँ पे 1 मिनट का इंतजार नहीं करना है, क्योंकि पेशेंट के पास इतना टाइम नहीं है। तो वी जस्ट टेक द मेजरमेंट फॉर 5 to 10 सेकेंड्स के लिए, ठीक है, उसे क्या कहेंगे, कैरेटेड पल्स कहेंगे। नाउ नेक्स्ट वन इज, इमरजेंसी के केस में सबसे पहले हम पल्स देखते हैं, फिर रेस्पिरेशन देखते हैं, फिर ब्लड प्रेशर देखते हैं, एंड एट लास्ट वी लुक फॉर द टेम्परेचर। नाउ नेक्स्ट वन इज, इन केस ऑफ न्यूनेट्स, न्यूनेट्स के केस में हम फर्स्ट प्रेफरेंस किसको देते हैं, रेस्पिरेशन, देन इज पल्स, देन इज टेम्परेचर, एंड लास्ट इज दी ब्लड प्रेशर। सबसे पहले हम रेस्पिरेशन देखते हैं, पल्स देखते हैं, टेम्परेचर, एंड देन इज दी ब्लड प्रेशर इन दी लास्ट में, ठीक है जी। अब देखिए, अगर मैं वाइटल साइन में बात करूं, तो हमारे पास सबसे पहले कॉमन में हम लेते हैं टीपीआर, वी स्टार्ट विद द टीपीआर, तो इसी सीक्वेंस में हम आगे भी बढ़ेंगे, ठीक है। टीपीआर, लेट्स टॉक अबाउट द टी, टी स्टैंड्स फॉर द टेम्परेचर। सो बेसिकली व्हाट इज द टेम्परेचर,
Temperature is basically the degree of hotness and coldness of the body. So it is the degree of hotness and coldness of the body. Meri body ka temperature kitne had tak main hot, hot means temperature high hai, aur kitna meri body ka tapman jo hai wo niche chala gaya hai. To actually ye mujhe kya bata raha hai temperature? Ye mujhe internal organs ka temperature bhi bata raha hai, aur ye mujhe external organs matlab through my skin, jise main kya keh sakti hu, surface temperature bhi bata raha hai. Theek hai, surface temperature and the core temperature. देखिए इन सबको मेजर करने के लिए, दोनों को मेजर करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स आर रिक्वायर्ड. जैसे अगर मैं सरफेस टेम्परेचर की बात करूँ तो मैं सरफेस टेम्परेचर कैसे देख सकती हूँ? थ्रू स्किन. तो स्किन में क्या होगा, अगर इफ आई एम प्लेसिंग समथिंग लाइक थर्मामीटर एट माय एक्सिला, ठीक है जी, तो मैं सरफेस टेम्परेचर मेजर कर रही हूँ. लेकिन इफ आई एम इंसर्टिंग द थर्मामीटर इन माय रेक्टम, ठीक है जी, या फिर इन साइड द ईयर, ईयर में कहाँ पे, ऑडिटरी कैनाल में, तो इट्स मीन मैं इंटरनल टेम्परेचर देख रही हूँ, मैं कोर टेम्परेचर को देख रही हूँ. उसी तरीके से नॉर्मल बॉडी का जो टेम्परेचर रहता है इट इज 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट. फ़ारेनहाइट में इतना रहता है. अगर मैं सेल्सियस की बात करूँ तो सेल्सियस में कितना रहता है, इट इज 37 डिग्री सेल्सियस. अब ये है सरफेस बॉडी टेम्परेचर. अगर मैं कोर की बात करूँ, कोर की, तो कोर का जो टेम्परेचर होता है इट इज ऑलवेज हायर देन द सरफेस बॉडी टेम्परेचर. और वो कितना रहता है, अगर मैं इसमें फ़ारेनहाइट में बात करूँ तो इट इज 98.6 नॉर्मल में रहता है सरफेस टेम्परेचर. अगर मैं कोर टेम्परेचर की बात करूँ तो इट शुड बी 100 डिग्री फ़ारेनहाइट. क्योंकि हमारे इंटरनल बॉडी ऑर्गन्स जो हेमोस्टेसिस चलता है, इट इज लिटिल बिट ऑफ हाई टेम्परेचर इन कंपेरिजन टू द आउटर बॉडी. क्योंकि हमारी आउटर बॉडी जो है इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करती रहती है, तो उसमें जो टेम्परेचर है उसमें वेरिएशन आती रहती है. लेकिन हमारा इंटरनल बॉडी टेम्परेचर जो है वो कॉन्स्टेंट रहता है, ठीक है जी. तो इसलिए कोर जो टेम्परेचर होता है वो 100 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है. और अगर मैं सर्फेस टेम्परेचर की बात करूँ नॉर्मल, तो इट इज 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट. और सेल्सियस में बात करूँ तो 37 डिग्री सेल्सियस. अब ये जो टेम्परेचर है, ये तो हमने बता कर लिया, टेम्परेचर इज ऑफ टू टाइप, सरफेस बॉडी टेम्परेचर एंड द कोर बॉडी टेम्परेचर. अब टेम्परेचर को बैलेंस करने के लिए मेरी बॉडी में एक ऑर्गन दी है, जिसे मैं क्या कहूंगी, हाइपोथैलेमस, ठीक है, ग्लैंड, बेसिकली हाइपोथैलेमस ग्लैंड, ठीक है जी, हाइपोथैलेमस ग्लैंड. अब ये हाइपोथैलेमस है, इसे मैं और क्या कहती हूँ, इट इज द रेगुलेटरी सेंटर फॉर टेम्परेचर, ठीक है. कई बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि रेगुलेटरी सेंटर क्या है टेम्परेचर का, ऑफ टेम्परेचर इज हाइपोथैलेमस, ठीक है जी. अब देखिए बच्चे, हमारा जो हाइपोथैलेमस है इसके अंदर टू पार्ट्स आते हैं. एक तो एंटीरियर पार्ट ऑफ हाइपोथैलेमस एंड अनदर वन इज द पोस्टीरियर पार्ट ऑफ हाइपोथैलेमस, पोस्टीरियर पार्ट ऑफ हाइपोथैलेमस. अब इनका इंटीरियर बोल दिया है और एक जगह हमने पोस्टीरियर कह दिया है, तो इसका मतलब ये है इंटीरियर पार्ट सर्व्स डिफरेंट फंक्शन एंड पोस्टीरियर पार्ट सर्व्स डिफरेंट फंक्शन. तो इंटीरियर पार्ट क्या फंक्शन करता है, ये थर्मोलाइसिस का काम करता है, एंड द पोस्टीरियर पार्ट वर्क्स फॉर थर्मोजेनेसिस. जेनेसिस का मतलब होता है जेनरेशन, कोई किसी चीज का बनना. जेनेसिस मीन्स टू मेक समथिंग और टू क्रिएट समथिंग, ठीक है जी. वैसे बहुत से इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं, क्रिएट बोलो, जेनरेट करना बोलो, मेक बोल लो, ठीक है जी. तो प्रोडक्शन भी कह सकते हैं हमें, प्रोडक्शन. तो देखिए थर्मो का मतलब होता है टेम्परेचर, और क्या बोल सकते हैं हम, हीट, ठीक है जी. तो हीट का बनना इज थर्मोजेनेसिस, हीट का बनना इज थर्मोजेनेसिस. और ज्यादा करके हमें थर्मोजेनेसिस कब देखने को मिलती है, ड्यूरिंग कोल्ड सीजन, विंटर का जो सीजन रहता है उसमें हमें थर्मोजेनेसिस देखने को मिलती है. और इसका एग्जांपल है शिवरिंग. जब हम शिवर करते हैं तो हम क्या करते हैं,
अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं ताकि हमें ठंड ना लगे, ठीक है। तो शिवरिंग में हम क्या करते हैं, हीट की प्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि सर्दियों में क्या होता है, हमें ठंड इसलिए लगती है सर्दियों में क्योंकि हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर है वो कम है। अब उस टेम्परेचर को हमें बढ़ाना है ताकि हमें ठंड ना लगे, तो हम क्या करना शुरू करते हैं, हम शिवरिंग करना शुरू करते हैं ताकि हमारी बॉडी में जो है वो हीट की प्रोडक्शन हो, और उस मैकेनिज्म को हम क्या कहते हैं, थर्मोजेनेसिस कहते हैं। उसी तरीके से मैं थर्मोलाइसिस करूं तो लाइसिस का मतलब होता है टू ब्रेक डाउन। तो यहाँ पे किसका ब्रेक डाउन हो रहा है, थर्मो मीन्स हीट का लाइसिस हो रहा है, हीट का ब्रेक डाउन हो रहा है। अब ये ज्यादा करके कब होता है, समर्स के केस में, ठीक है जी। समर्स में क्या होता है, हमारी बॉडी टेम्परेचर बढ़ गया होता है इसलिए हमें गर्मी लगती है, तो हम चाहते हैं कि जितना हो सके हम अपनी बॉडी के टेम्परेचर को लूज कर दें। तो हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी में एक मैकेनिज्म चलता है स्वेटिंग, तो स्वेटिंग से हम क्या करते हैं, अपने टेम्परेचर को कम करने की कोशिश करते हैं। तो जब स्वेटिंग होती है तो एक्चुअल में क्या हो रहा होता है, हीट का ब्रेक डाउन हो रहा होता है, और उस मैकेनिज्म को क्या कहते हैं, स्वेटिंग कहते हैं, एंड इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज थर्मोलाइसिस। तो यहाँ से भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि थर्मोजेनेसिस क्या होता है, थर्मोलाइसिस क्या होता है। थर्मोलाइसिस कौन करता है, एंटीरियर पार्ट ऑफ हाइपोथैलेमस करता है और पोस्टीरियर पार्ट ऑफ हाइपोथैलेमस थर्मोजेनेसिस करता है। अब हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरीके आते हैं जिससे हम हीट का क्या कर सकते हैं, बैलेंस मेंटेन कर सकते हैं, हीट लॉस कर सकते हैं, ठीक है जी, ताकि हमारी बॉडी में जो एक्सेस ऑफ हीट है वो ना रह के क्या हो जाए, एक बैलेंस्ड स्टेट में टेम्परेचर मेंटेन हो जाए। तो उसमें हम किस किस चीज के बारे में पढ़ते हैं, द वेरियस मेथड ऑफ हीट लॉस इज द कंडक्शन, देन वी हैव कन्वेक्शन, देन वी हैव इवेपोरेशन, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज द रेडिएशंस। सो दीज आर ऑल्सो सम काइंड ऑफ मैथड्स थ्रू विच अ पर्सन कैन एबल टू मेंटेन अ हीट बैलेंस और अ प्रोसेस इन विच इफ एक्सेस ऑफ हीट इज देयर इन साइड द बॉडी, तो हम उसे क्या कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं थ्रू लूजिंग द हीट थ्रू दीज प्रोसेसेस, कंडक्शन, कन्वेक्शन, इवेपोरेशन एंड रेडिएशंस। सो दैट्स ऑल फॉर टूडेज लेक्चर। नेक्स्ट वी विल कंटिन्यू कि कितना परसेंट जो होता है कंडक्शन से हीट लॉस होता है, कन्वेक्शन से इवेपोरेशन एंड सो ऑन रेडिएशन से। सो वी विल स्टडी अबाउट इट इन द नेक्स्ट लेक्चर। सो थैंक यू सो मच, विल मीट टुमारो।